हाँ व्यूअर्स, मैं इस वक्त फार्म हाउस में हूँ और अपने बकरे और बकरियाँ देखने के लिए आया हूँ, भेड़ें भी। तो अभी हमने इनके लिए ना गन्ने के जो छिलके हैं वो हमने इनके लिए अरेंज किए हैं और इनको डाले हैं और गन्ने का रस भी निकाला है और ये अब खा रहे हैं। ये ले, ये इलेक्ट्रिसिटी लगाई हुई है। ये ले, और ये वो ये शॉर्ट ये रास्ता है और ये ले, और ये बकरियां ग्रेसिंग कर रही हैं। ये ले, और ये मेरे हाथ को ना ये डालें गन्ने के छिलके। ये ले, और वो भेड़े हैं। ये मोबाइल है, मोबाइल ये ले। और ये इनका हमने हवेली बाड़ा बनाया हुआ है बकरियों का। ये ले हमने डाले हैं और ये दो बकरियों के बच्चे इधर खड़े हैं, बैठे हैं, ये बैठे हैं। और ये ट्रीज है। और मैं आपको एक आर्टिफिशियल कुकू दिखाना चाह रहा हूँ। ये नहीं, वो आर्टिफिशियल कुकू है। ये दिखाना चाह रहा हूँ। इधर घास हरी है, ये कुकू है। ये आर्टिफिशियल कुकू है। ये ना, और ये इसकी चोंच है। ये इसकी कलगी है और ये चीज है। ये नहीं, मैं इसको फोकस कर रहा हूँ। ये नहीं, ये मेरे पास आई है, मेरे से कुछ मांगने लगी है, कह रही मेरे लिए टॉफ़ी लेके आओ। ये ले, वेरी गुड वेरी गुड वेरी गुड वेरी गुड। ये ले, मोबाइल है, मोबाइल है, मोबाइल है, मोबाइल है, मोबाइल।